राम भाई से भी ना हमारा ब्लॉग है आज भाई मशीन निकालेगी ट्रैक्टर ट्रॉली को। तो हमारे आगे ब्लॉग देखो जो कि हमारी ये मशीन थी इसने निकाला है। तो आगे भाई ब्लॉग देख ही सकते हो। पाइप लोडिंग भरी ट्रॉली। राम राम भाई। अरे मुंह में भर गई दूर। अरे यही भैंस घास में मुड़ सकता है। दम तोड़ रहा ट्रैक्टर। दम तोड़ रहा ट्रैक्टर। अगले आदमी कहीं मोड़ ले हो तो उस मोबाइल में क्या दिक्कत। अब पकड़ के हिलाओ, पकड़ के हिलाओ ले आओ। अब तो काम हो रहा हो हमारे लोग। हाँ यार बंद कराए दो यार। ये हो रहा है जेसीबी और ट्रैक्टर के बीच में है टोचर मुकाबला। और हमारे जेसीबी वाले भैया ने कर दिया है मना। तो हमारे जेसीबी और ट्रैक्टर में हो रहा है टोचन मुकाबला। आप देखेंगे कौन जीतेगा और कौन हारेगा। देखते रहिए वीडियो पूरे में फुल बने रहिए। साथों साथ लाइक फॉलो सब्सक्राइब करिए। सनी भैया ओए अब निकाल देंगे। तो आज का भाई फुल ब्लॉग है यही, जो कि हमारी ट्राली और ट्रैक्टर अटक गई थी धूल में। तो हमारी मशीन ने निकाल लिया यहाँ पे। तो भाई लोग हैं यहाँ पे इधर बैठे हुए
भाई आगे जा रही है मशीन, तो देखो निकालेगी ट्रैक्टर ट्राली, अगर फिर से हिल गएगी तो भाई उधर से निकल चुकी है ट्राली, देख ही सकते हो, सब लोग दिख ही रही होगी। और मशीन भी निकलती है और करते हैं अपने काम को। राम राम भाई सभी ना, इसी ब्लॉग को यहीं ख़त्म करते हैं। तो भाई हमारी ट्राली इधर फंस गई है और अभी निकाली थी, जो भी अभी ब्लॉग देखने को मिलेगा। ट्राली फंस जाएगी। तो भैया हमारे यहाँ ऐसे ऐसे ड्राइवर हैं जो कि अभी पलटने को ट्राली पलटने, ड्राइवर को नहीं बैठने दे रहे हैं, ये चूतड़ खुद ही बैठ जा रहे हैं। ये देखो भाई ड्राइवर को उतार दिया है और जो दूसरे ड्राइवर है वो बैठ गए और भाई ट्राली पलटने वाली है ऐसा लगता है। तो भाई देख ही सकते हो, देखो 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 भाई। तो भाई ये हो चुका है कलेश हमारा। ओए पैप गिरा लो, गिराओ। तो भाई यहाँ कलेश हो चुका है हमारे यहाँ, जो कि ट्रॉली है पलटने की तादाद पे है, जेसीबी लग रही है पीछे। और भाई हमारे ये कंपनी के वर्कर हैं जो कि आराम से बैठे हैं यहाँ पे, काम हम कुछ नहीं कर रहे हैं, मजे ले रहे हैं छाई में बैठे पड़े हो। अरे यार तो भाई फिर से स्टार्ट कर दिया, ड्राइवर साथ बैठ गए हैं। और देखो भाई ब्लॉग में पूरे बने रहो, देखते हैं निकलेगी या ट्राली नहीं। यहाँ हमारे यहाँ पाइपलाइन का काम हो रहा है भाई, देखो भाई देखो। इधर भाई हमारी कंपनी के वर्कर हैं जो कि आराम से खड़े हैं और देख रहे हैं, कोई काम करने की तादाद में नहीं है यहाँ पे, सब उधर जिधर छाई में बैठ गए हैं। और भाई ड्राइवर साहब बेचारे मेहनत से लगे पड़े हैं जो कि ट्राली तक। चलो चलो ठीक है चलो भाई चलो चलो चलो। अरे रोको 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 रोको, रोक लो रोक लो रोक लो रोक लो रोक लो। तो हमारे सनी भाई ऑपरेटर है जो कि जेसीबी के वो निकाल रहे हैं मशीन, यहाँ पे पलटने की तादाद पे मशीन। जे पैप है पैप। चलो भैया चलो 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 निकल जाए। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ उस्ताद रुक जाओ। तो भाई यहाँ पर निकल लिए, ड्राइवर साहब मेहनत से लगे पड़े हैं, पाइप से लोडिंग है भाई, बहुत वजन है इसमें, निकालो। चलो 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 बस बस रुक जाओ रुक जाओ। चलो भाई ट्राली हमारी निकल चुकी है, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। जो हमारे सनी भाई जो कि ऑपरेटर हैं वो आगे बढ़ाने की तादाद में मशीन आगे बढ़ा रहे हैं थोड़ी, और फिर उसको धक्का लगाएंगे। जो हमारा काम है उसके भाई बहुत टाइम वेस्ट हो रहा है, मशीन निकल ली। चलो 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 बाहर रोक लो। भाई फिर से मशीन लगेगी, लगाओ चलो। निकल चुकी है भाई हमारी ट्रॉली लोडेड। रुक जाओ रुक जाओ, हमारी ट्रॉली निकल चुकी है भाई, निकल चुकी है ट्रॉली। चलो भाई इस ब्लॉग को यहीं ख़त्म करते हैं।